हमारे सामने एक स्प्लेंडर प्लस है। गाड़ी के इंजन के जो सेल्फ से आवाज़ आ रही है, स्टार्ट करने पे भी और गाड़ी को बंद करने के बाद सेल्फ से आवाज़ आ रही है। ज़्यादातर ये प्रो गाड़ी या फिर स्प्लेंडर में ये शिकायत, पैशन प्रो या फिर डीलक्स वगैरह इन गाड़ियों में ज़्यादा ये दिक्कत आती है। अब क्या देखिए, सबसे पहले आवाज़ सुनिए कैसे दिक्कत कर रही है। अब जैसी गाड़ी को बंद करूँगा तब आवाज़ आएगी। इस तरीके से आवाज़ आ रही है। इस तरीके से चलिए, हमने गाड़ी को बंद कर लिया है। इसको सही करने का सही तरीका क्या है? सबसे पहले इसके मैग्नेट कवर को खोल लेते हैं और खोलने के बाद इसके अंदर से लॉक निकालते हैं। इसको यहाँ से हटा के और इसके बोल्ट ओपन करके और सेल्फ को हमें बाहर की साइड निकालना होगा। यहाँ से इसको ओपन कर लेते हैं। हमने इसके कवर को खोला। कवर खोल के यहाँ से क्या करेंगे, सेल्फ की लॉक निकाल लेंगे और सेल्फ की लॉक निकालने के बाद क्या करेंगे ना, इस सेल्फ को पूरी तरीके से बाहर की साइड उधर से बोल्ट खोल के बाहर निकाल लेंगे। लॉक निकाल लिए, सेल्फ को बाहर निकालेंगे। बेटा निकालिए, हिला के। और अक्सर ये प्रो गाड़ी में ही दोस्तों प्रॉब्लम आती है। आसानी से ठीक किया जा सकता है बिना कुछ डाले भी। सेल्फ को बाहर निकाल के लाते हैं। सेल्फ को बाहर निकाल लिए। इसका गिलास ओपन कर लेना है। यहाँ से आपको ये 4 मुँह के जो बोल्ट होते हैं इसको बाहर निकालेंगे खोल के। गिलास को खोलने के बाद यहाँ से ये वाला पेज खोल के और उसको बीच में से खोलेंगे, जो इसके अंदर एक गियर और लगा होता है। हमने गाड़ी के पूरे सेल्फ को खोला है। अब असल आपको ये बताते चलें जी आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो एक आवाज़ आती है इसके अंदर जो पीतल का बुश देख रहे हैं, इसकी वजह से आती है। सूखा होने की वजह से या हल्का जो इसकी सीट होती है ये सूखी रहने की वजह से। और दूसरा देखिए, यहाँ पे बेरिंग के अंदर ग्रीस नहीं है, सूखा चल रहा है, ये आवाज़ कर रहा है। और बाकी क्या है, इसका थोड़ा ये वाला गियर यहाँ पे सूखा होने की वजह से कुछ नहीं करना है। इस तरीके से जो है ना, मैं सेल्फ की पूरी सर्विस करूँगा अच्छे से। इस पर रेगमाल से इसको मार के और ग्रीस करके ना, थोड़ा इसके अंदर पीतल वाला जो बुश होता है इसमें थोड़ा ग्रीस लगा के और बेरिंग में ग्रीस भर के फिर आपको फिट करके दिखाएं। थोड़ा ये वाला बेरिंग आवाज़ करता है, छोटा वाला, तो फटाफट हम इसकी सर्विस करके और कुछ नहीं करेंगे, इसके अंदर थोड़ा ग्रीस लगाएंगे और इस पर थोड़ा रेगमाल लगा के और इस बेरिंग में ग्रीस भर के फिट करके तभी आपको दिखाते हैं। देखिए, सेल्फ को मैंने फिट कर दिया है पूरा सर्विसिंग करके बढ़िया से। इसमें ग्रीसिंग और बेरिंग में करके फटाफट सेल्फ को साइड से फिट कर लेते हैं और उसके बाद आपको आवाज़ सुनाते चलते हैं इसकी आवाज़ ठीक होती है नहीं। तो देखिए, हमने गाड़ी में सेल्फ को फिट किया है। सेल्फ का उपयोग करेंगे यहाँ पे। देखिए दोस्तों, अब कोई आवाज़ नहीं आ रही है, बंद करने पे भी नहीं आ रही है और स्टार्ट पे भी वो आवाज़ नहीं आ रही है जिस तरीके से पहले खन्ने जैसी आवाज़ आ रही थी। देखिए, अब बढ़िया साउंड है सेल्फ की। तो दोस्तों, जब भी ऐसी प्रॉब्लम आए सिर्फ सेल्फ को खोलिए। और सिर्फ क्या है ना, सेल्फ को जल्दी खोलते नहीं है, क्योंकि जब तक कोई प्रॉब्लम नहीं आती तो सेल्फ खुलता भी नहीं है। असल ये आवाज़ इसीलिए आती है कि बेरिंग सूखे होना और जो पीतल के बुश होते हैं हल्के सूख जाने की वजह से दिक्कत आती है। हम उम्मीद करते हैं हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर पहली बार आए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आवाज़ इसी तरीके से ख़त्म होगी जिस तरीके से हमने आपको बताया है।